हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि CPCT एग्ज़ाम कैसे कंडक्ट करता है। कैंडिडेट नेम, यहाँ पे आपका नाम लिखा होगा, यहाँ पे आपकी फ़ोटो लगी होगी, यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी आपकी पहले से टाइप होगी, आपको यहाँ पासवर्ड टाइप करना होगा जो एग्जामिनर द्वारा दिया जाएगा। आपको पासवर्ड डिजिटल कीबोर्ड से ही टाइप करना, आपको माउस का केवल यूज़ करना, वहाँ पर कीबोर्ड का यूज़ नहीं करना है। यहाँ पर साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करते ही प्रोसेस होने आपको एक पेज ओपन होगा। ये ओपन हो गया। यहाँ से आपको अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करना है। ये CPCT द्वारा दिए गए सारे निर्देश हैं। सारे निर्देश को पढ़ें। ये आपका एग्ज़ाम 120 मिनट का होगा। नीचे स्क्रॉल करने में ये आपका, अगर आप कोई क्वेश्चन छोड़ देते हैं तो आपका रेड साइन हो जाएगा। क्वेश्चन अटेंड करते हैं तो ग्रीन। अगर किसी क्वेश्चन का आप मार्क रिव्यू करते हैं तो वो पर्पल हो जाए। आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे यहाँ सेलेक्ट करना है लैंग्वेज, यहाँ क्लिक कर देना है। आई एम रेडी टू बिगिन पे क्लिक करना है। आई एम रेडी टू बिगिन पे क्लिक करते ही आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें आपके 75 नंबर के क्वेश्चन होंगे, जिसमें 52 नंबर के आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन होंगे और बाकी अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन होंगे। ये अगर जो आपको क्वेश्चन सही लगता है उस पर क्लिक करना है और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर आप कोई क्वेश्चन नहीं अटेंड करना चाहते हैं तो मार्क रिव्यू कर सकते हैं। आपको मार्क रिव्यू पे क्लिक करना है। मार्क रिव्यू करते ही एक ऐसा साइन हो जाएगा। आपको सारे क्वेश्चन अटेंड करने के बाद सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद एस पे क्लिक करना है, फिर यस करना है। ये प्रोसेस आपके 1 मिनट बाद मॉक स्टार्ट हो जाएगा। आपको प्रोसेस पर ये मॉक स्टार्ट हो गया। ये मॉक 5 मिनट का होता है। आपको 5 मिनट के बाद ये सबमिट हो जाएगा। फिर यस पे क्लिक करना है, फिर यस करना है, फिर यस पे क्लिक करना है। 1 मिनट बाद ये टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। ये टाइपिंग टेस्ट 15 मिनट का होता है। 15 मिनट जो आपका टेस्ट स्टार्ट है, ये 15 मिनट बाद ये सबमिट हो जाएगा। ये यस यस। ये हिंदी का आपका मॉक टेस्ट स्टार्ट हो गया। 5 मिनट का मॉक टेस्ट होगा, तो सबमिट करना है यस पे, फिर यस पे क्लिक करना है। 1 मिनट बाद आइए आपका हिंदी का टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। ये भी 15 मिनट का ही होता है। ये स्टार्ट हो गया। 15 मिनट बाद ये सबमिट हो जाएगा। यस पे क्लिक करना है, ओके करना है। आपको अपना नंबर पता चल जाएगा, आपने कितनी वर्ड पर मिनट टाइपिंग करी है, आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी रही है, आपने कितने क्वेश्चन अटेंड किए हैं, आपको क्वेश्चन में कितना नंबर मिला है, आपने CPCT क्वालिफाइड किया या नहीं किया। यहाँ से आपको सारे पता चल जाएंगे। आपको स्क्रॉल करते जाना है, आपको सारा कुछ देखना, सबमिट कर देना है, फिर ओके कर देना है। ये एग्ज़ाम आपका क्लोज हो गया। यहाँ से आप एग्ज़िट कर सकते हैं एग्ज़ाम। थैंक यू सो मच। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। थैंक यू सो मच।